हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी में बहुत अच्छे से लगे हुए होंगे। दोस्तों, जिन लोगों को भी सुप्रीम कोर्ट जीसीए की टाइपिंग को लेकर डाउट्स थे कि उसका पैसेज कैसा आता है, इजी आता है, मॉडरेट आता है या टफ आता है, न्यूमेरिकल वैल्यू आती है नहीं आती है, तो ये सुप्रीम कोर्ट ने अभी अपनी 28 तारीख को अपनी वेबसाइट पे अपने जो लास्ट ईयर उन्होंने टाइपिंग कराई थी उसके पैसेज अपलोड किए हैं। तो ये 2016 का पैसेज है जो उन्होंने कराया था, क्योंकि ऑफलाइन टाइपिंग हुई थी। तो इसको देख सकते हैं आप। थोड़ा सा मतलब मॉडरेट लेवल से का है, ये इजी तो नहीं है बिल्कुल भी। न्यूमेरिकल वैल्यू भी है इसमें। ये ह्यूमन राइट को लेके है कुछ। तो आप मतलब देख के उसको प्रैक्टिस कर सकते हो अपने, कि आपको कैसे प्रैक्टिस करनी चाहिए कैसे नहीं। थोड़ा सा आप टफ पैसेज कभी करते रहोगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और सेम इन्होंने ऐसे ही एक 2012 का में जो हुआ था इन्होंने वो भी अपलोड किया है। ये 2012 का है आपका। ये उससे थोड़ा ज़्यादा इजी है। इसमें न्यूमेरिकल वैल्यू भी नहीं है। ये काफ़ी इजी है उससे तो। बाकी मैं इनको डिस्क्रिप्शन में भी इनका लिंक छोड़ दूंगा, आप डाउनलोड कर सकते हो उनको। तो आप प्रैक्टिस कर सकते हो अब अपनी। देख लिया आपने कैसे होते हैं। थोड़ा आप इजी टू मॉडरेट पैसेज में प्रैक्टिस करोगे तो वो ज़्यादा अच्छा होगा, थोड़े न्यूमेरिकल वैल्यू वाले पैसेज। ओके, ऑल द बेस्ट सभी को।